हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में आपका स्वागत है एक बार फिर से। जो वीडियो होगी आज के लिए स्पेशली होगी ओप्पो और वीवो मोबाइल के लिए होगी। तो वैसे सभी मोबाइलों के लिए, लेकिन ओप्पो और वीवो मोबाइलों के लिए कुछ स्पेशल है इसमें। और जानिए कैसे, आप वीडियो को पूरा देखते रहिए। इसलिए एक चीज़ बताइए कि आप भी अपने मोबाइल के लिए जो रिंगटोन है, वॉलपेपर है, अलग अलग जगह से डाउनलोड करके परेशान है। तो यहाँ इस सीरीज में, इस वीडियो में आपको एक चीज़ बताऊंगा, एक चीज़ के बारे में बताऊंगा। एक ऐप है, उसे डाउनलोड करने के बाद आपको इधर उधर भटकने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और ख़ासकर जो ओप्पो और वीवो के मोबाइलों में आपने ज़्यादातर देखा होगा कि उनमें रिंगटोन सेट नहीं होती है। तो रिंगटोन भी यहाँ पर आप आराम से सेट कर सकते हैं। प्लस में आपको जो भी चीज़ें चाहिए होंगी, रिंगटोन हो, वॉलपेपर हो, थीम हो गए आपके मोबाइल के लिए। इन शॉर्ट में कहूँ तो ये सभी ऐपों का बाप है। अगर आप रिंगटोन से कंपेयर करें, वॉलपेपर से कंपेयर करें, तो चलिए मैं आपको वो ऐप दिखा देता हूँ। उस ऐप का नाम है ZZ। वो ऐप आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा, वहाँ से आप जाके डाउनलोड कर लीजिएगा। देखिए ऐप का इंटरफेस कुछ इस तरीके का होगा। ZZ लिखा होगा, फ्री योर फोन। उसके बाद आपको यहाँ पे एंटर होते के साथ ही आपको ऊपर दिया जाएगा गेट स्टार्टेड, एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू। ओके, आप ऊपर ही देख सकते हैं इसमें वॉलपेपर, लाइव वॉलपेपर, रिंगटोन, नोटिफिकेशन, आइकन, विजेट्स, गेम्स, और इसमें कई तरीके की वो मिल जाती हैं। और जैसे कि आप इसमें ऊपर ही देख सकते हैं कि वॉलपेपर में आपको 3D वॉलपेपर मिल जाएंगे, सेलिब्रेशन वॉलपेपर, जेनोवे वॉलपेपर, एवरीथिंग ओके विल बी ओके, ये सब तरह के आपको वॉलपेपर मिल जाएंगे। आपको वॉलपेपर सेट करना है ये वाला सीधी से यहाँ पे, यहाँ से जाने के बाद आपको यहाँ सेट वॉलपेपर दिख रहा है, यहाँ से सेट कर दीजिएगा। देखिए अभी थोड़ी देर में ये सेट हो जाएगा मेरे फ़ोन में। और ये देखिए वॉलपेपर अपडेटेड हो चुका है। अभी मैं आपको ये वॉलपेपर दिखा देता हूँ। ये देखिए एवरीथिंग विल बी ओके, जैसे कि हमारे वीडियो के साथ है। ठीक, और अभी तक अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो यार वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। बाद में अगर आपको वीडियो पसंद ना आए तो वीडियो को डिसलाइक भी कर दीजिएगा। तो फिलहाल अभी के लिए वीडियो को लाइक कर दिया। चलिए अब मैं आपको दोबारा से ऐप में ले चलता हूँ ताकि आपको मैं और उसके बारे में बता सकूँ। तो बैक चलते हैं। बैक चलने के बाद मैं आपको दिखा देता हूँ। आप यहाँ से बतेरे तरह के वॉलपेपर डाउनलोड कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे कितने सारे वॉलपेपर मिल जाएंगे। स्पाइडरमैन हो गया, शिवजी जी का हो गया, बहुत सारे वॉलपेपर आपको यहाँ मिल जाएंगे, अनलिमिटेड वॉलपेपर। और ट्रेंडिंग वॉलपेपर जो भी चाहिए आपको वो सब यहाँ पे मिल जाएंगे। तो आप चलते हैं लाइव वॉलपेपर के ऊपर। लाइव वॉलपेपर में भी आपको बहुत सारी चीज़ें मिल जाएंगी, बहुत सारी चीज़ें जो कह सकते हैं हम कि इसमें सभी लाइव वॉलपेपर A to Z सारे के सारे मिल जाएंगे आपको। वाइट क्लॉक हो गया, नेचर बैकग्राउंड, मैं अभी आपको दिखा दूँ, लेकिन यहाँ से आप इंस्टॉल कर सकते हैं नेचर बैकग्राउंड। ये देखिए यहाँ पे कुछ इस तरह आइटम दिखेगा आपको। यहाँ से आप डाउनलोड कर लीजिए, बतेरे तरह के आपको मिल जाएंगे। प्लस में आपको यहाँ पे सबसे मेन इम्पोर्टेंट जो मैं बताने जा रहा हूँ वो आप रिंगटोन है। रिंगटोन सबसे बढ़िया चीज़ है इसमें। अब वैसे सारी चीज़ें बढ़िया है इसमें, लेकिन रिंगटोन के बारे में एक चीज़ बताना चाहूँगा। रिंगटोन में आप अपने मनपसंद जितने भी चाहे आप रिंगटोन डाउनलोड कर सकते हैं, प्लस कॉलर ट्यून बना सकते हैं। और अगर आप चाहें तो देखिए रिंगटोन आप कहीं से भी डाउनलोड कर दिएगा, लेकिन आपको उसके लिए फिर साइट पे जाना पड़ता है, गूगल पे जाना पड़ता है, वहाँ से फिर वहाँ से सेट करने के लिए अपने सेटिंग में जाना होता है। लेकिन सेट करने की जहाँ बात आती है, ओप्पो और वीवो इसमें मात खा जाता है। उसके लिए उन्हें थर्ड पार्टी एप्लीकेशन डाउनलोड करना पड़ता है, लेकिन इसमें ऐसा नहीं होता है। चलिए अब वीवो मैं आपको दिखा देता हूँ। अगर आपको कोई भी एप्लीकेशन रिंगटोन डाउनलोड करनी है तो आपको बस इस पर क्लिक कर दीजिएगा, जैसे कि मैं अभी आपको दिखा देता हूँ। ये हो गया। अब मैं अभी उसको आपको प्ले करके दिखा देता हूँ। चलिए जैसे ये मैंने मान के चलिए मेरे को लगाना है, तो आप यहाँ क्लियर कर दीजिए। सीधा यहाँ से एक बार और दिखा देता हूँ। यहाँ पे एरो का यहाँ से दिखा, यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको सारे ऑप्शन दिखाएंगे, सेट अलार्म साउंड, सेट नोटिफिकेशन साउंड, सेट रिंगटोन साउंड, कॉन्टैक्ट रिंगटोन एंड सेट रिंगटोन। यहाँ पे आपको सबसे नीचे क्लिक करना है। सबसे नीचे क्लिक करने के बाद ही आपके मोबाइल के रिंगटोन में से अपने आप सेट हो जाएगा। फिर आप भी अपने भीड़ में अलग दिख सकते हैं। यहाँ पे बतेरे तरह की नोटिफिकेशन आपको मिलेंगी, नोटिफिकेशन साउंड हो गया, रिंगटोन हो गया, वगैरह वगैरह। तो आप यहाँ से सर्च भी कर सकते हैं, डिस्कवर भी दिख रहा है आपके।
यहाँ पे आपको 3D साउंड भी मिल जाता है, 3D नोटिफिकेशन साउंड, वो सब यहाँ पे आपको मिल जाएंगे। बस यहाँ पे साइड में जाना होता है, यहाँ प्रीमियम वर्जन लेना पड़ेगा आपको। और एक्चुअली इसमें बहुत सारे फ्री वर्जन हैं। देखिए आपको यहाँ पे नोटिफिकेशन साउंड मिल जाएंगे जैसे कि मैंने बताया था, और बतेरे तरह के आईफोन के नोटिफिकेशन, HTC के नोटिफिकेशन मैं आपको दिखा देता हूँ। आईफोन के नोटिफिकेशन अभी ये बजेगा कुछ इस तरीके का, HTC का कुछ इस तरीके का बजेगा। आईफोन के व्हाट्सएप के नोटिफिकेशन दिखा देता हूँ मैं आपको। इसी तरीके आपको बहुत सारे नोटिफिकेशन मिल जाएंगे। फिर उसके बाद बारी आती है आइकन की। तो आप अगर अपने फ़ोन के जो आइकन है उसे देख देख के बोर हो गया तो उसके बाद आप इससे डाउनलोड करके अच्छे आइकन लगा सकते हैं अपने फ़ोन में। देखिए कितने बढ़िया बढ़िया आइकन हैं। मोबाइल के सनी समर है, कूल समर है, द कलर ऑफ लव है, आपको बहुत सारे आइकन मिल जाएंगे। तो जल्दी से जल्दी जाइए, इस ऐप को डाउनलोड करिए। नीचे डिस्क्रिप्शन में इसकी लिंक है, यहाँ से आप डाउनलोड कर लीजिएगा। और अगर आपको वीडियो में कुछ भी अच्छा लगा हो तो यार वीडियो को लाइक, एक बार और कह रहा हूँ, एक बार लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और हमारे जो नए मेहमान हैं उनसे रिक्वेस्ट है चाय वाय पी के जाइएगा। तू रुख जही जापदी मैं टाणी वांगू नाल रहा, तू सुख जही जापदी।